एक शहर के कोने में मीठी नाम की एक बहुत ही गरीब बिल्ली रहती थी। उसके पास न घर था, न आराम की जिंदगी। उसके 3 छोटे-छोटे बच्चे थे, जो हर रात भूखे पेट सो जाते थे। मीठी दिन में एक अमीर घर में काम करती थी। वो घर साफ करती, बर्तन धोती और बदले में उसे थोड़ा सा खाना मिलता था। मीठी खुद कम खाती थी। जो भी बचा हुआ खाना मिलता, वो उसे चुपचाप अपने बच्चों के लिए कपड़े में बांधकर ले जाती थी। माँ होने की ममता उसे हर दिन यही करने की ताकत देती थी। एक दिन जब मीठी खाना बांधकर जाने लगी, तभी घर की मालकिन ने उसे देख लिया। मालकिन को पहले लगा कि मीठी चोरी कर रही है, लेकिन जब उन्होंने मीठी का पीछा किया तो देखा कि वो टूटी हुई दीवार के पास जाकर अपने नन्हे बच्चों को प्यार से खाना खिला रही है। ये दृश्य देखकर मालकिन की आंखों में आंसू आ गए। उन्हें समझ आ गया कि मीठी चोरी नहीं, बल्कि माँ होने का फर्ज निभा रही थी। अगले दिन मालकिन ने मीठी को बुलाया। उन्होंने गुस्से की जगह प्यार से कहा, आज से तुम्हें खाना छुपा कर ले जाने की जरूरत नहीं है। मालकिन ने मीठी और उसके बच्चों के लिए रोज भरपूर खाना देना शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने घर के पास ही एक छोटा सा साफ और सुरक्षित घर भी बनवा दिया, ताकि मीठी और उसके बच्चे आराम से रह सकें। अब मीठी के बच्चों की आंखों में डर नहीं, खुशी और भरोसा था। मीठी हर दिन आसमान की तरफ देखकर दिल से शुक्रिया कहती थी। सीख: